द्रुपद जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर द्रुपद प्लीज पिक अप द कॉल। द्रुपद जी किसी ने आपको दिल से कॉल लगाया, आपसे बात करना चाहता है तो आपके पास कॉल लगा रहा है। प्लीज पिक अप द कॉल द्रुपद जी। द्रुपद जी को आपको बार बार कॉल कर रहा है, आपसे बात करना चाहता है तो आपके पास कॉल लगा रहा है। प्लीज़ अपना कॉल उठाएं और बात करें और जाने कौन आपको कॉल कर रहा है।